इंडिया में विटामिन B12 की कमी बहुत ज्यादा कॉमन है, क्या सोल्यूशन है इसका? हमारे घरों में आम का अचार खाया जाता था और आजकल लोगों ने खाना छोड़ दिया या खाते हैं तो कंपनियों का आता है, दादा दादी का नहीं। आम पूरा साल आता है क्या? नहीं। आम साल में 2-3 महीने के लिए आता है। तो हमारे पूर्वज इतने सयाने थे कि B12 की, उनको B12 नहीं पता था, उनको तो न्यूट्रिशन पता था, विटामिन ए पता था, या उनको तो ताकत पता थी। हाँ। पूरा साल आम नहीं खा सकते थे, तो आम जब अम्बी रूप में होता था तभी उसका अचार बना देते थे। भाई 3 महीने आम खाया, 9 महीने अचार खाया, तो पूरा साल आम मिल गया मुझे।